नमस्कार फ्रेंड हॉट इनफॉरमेशन टॉप यूट्यूब चैनल को मु सत्या आपण मानू पुणी थे स्वागत जनाई आजिकार भिडटी आरंभ करुच्ची। फ्रेंड्स आजिका भिडर विषय वस्तुटी होची पार्श्व प्रतिक्रिया विहीन रोग दूरकारी औषध। आमे सामान्य असुस्थ अनुभव करने मात्रे ही बजाररू औषध आनी खाई थाउ। यह तुरंत कष्टरू मुक्ति दे थाए सत, किंतु यह आम शरीर पई हानिकारक। यह गोटिए रोग दूर करने परिवर्ते अन्य बहुत गुड़िए रोग को निमंत्रण करिथाए। आज आम एमिति किछि घरोई उपाय विषय रे आपनंकु जणाइबु जहाँ रोगर कष्टरू मुक्ति हेबा सह यार कौनसी पार्श्व प्रतिक्रिया नाही। तुलसी क्षीर सेवन करिबा द्वारा फ्लू रोगरू मुक्ति मिलिथाए। तुलसी पत्र और क्षीर सेवन द्वारा हृदघात जनित रोगरू उपशम मिलिथाए। एथिरे थिबा पोषक तत्व हृदय को सुस्थ रखिथाए। मानसिक चाप और दुश्चिंतारू मुक्ति देवारे साहाय्य करे तुलसी क्षीर। गरम क्षीर और तुलसी सेवन करने सह गला जनित समस्या कफ और काश आदि समस्या मुक्ति दे थाए। तुलसी पत्र और क्षीर सेवन करने द्वारा मुंड बिंधा दूर होता है। फ्रेंड्स जदि आम इनफॉरमेशन टी आपण मानक मन को टिके हेले भी छुई थाए तेबे आम वीडियो टी को गोटे लाइक दे दियंतु। जदि ठीक एहीपरि आम चैनल रो भल भल वीडियो देखा इच्छुक तेबे आम चैनल टी को सब्सक्राइब करंतु एवं पाखरे आसुतबा घंटी टी को बजाई दियंतु, जहाँ फल आमे जेबे भी वीडियो अपलोड करिवो आपण माने सर्वप्रथमे पाई परिबे। तो फ्रेंड्स आजिका पई एतिकी रहुची, पुणी देखा हेबो आगामी वीडियो रे। जय हिंद।